ब्लॉग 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 व्लॉग, हाँ ब्लॉग तो ये व्लॉग है, तो ये व्लॉग शूट कर रहे। ओके सो हाय एवरीबॉडी, कैसे हैं सब यार। काफी दिनों के बाद ब्लॉग हो रहा है एंड बहुत अनएक्सपेक्टेड है ये। आज हम लोग पीसी बिल्ड करने वाले हैं एक अपने भाई का, तो जल्दी जल्दी चलते हैं, आपको दिखा दूंगा। बहुत खेल है मास्क के साथ, बट फट रही है अभी, मतलब थक काँप रहा है, ठीक है, क्योंकि सामने ये आपने आईजी भाई है जो मेरा व्लॉग कर रहे, ठीक है, मेरी मार रहे खोल के। तुम्हारी कौन मार सकता है भाई? हावस भाव की मार रही है, तो फट के पाँच हो गई है, कोई दिक्कत नहीं है भाई। क्या दिख रहा है यार कैमरा से, तो वन प्लस है भाई, मेरा ओप्पो है 15,000 का। तेरे कितने का है? 15,000 का ओप्पो है। मेरा कितने का फोन है भाई ये? मतलब मैं इसको भाई लिया था मैंने, फिर भाई से मैंने लिया है। 29,000 का भाई ने लिया था। इसको खुलना है भाई, फिर कैबिनेट है अपना हाँ एब्रॉनिक्स का। कौन सी है? एनवी एनओ एनवो प्रीमियम गेमिंग चेसिस। इसको बोलते हैं। डबल है भाई ये तो। डबल पैकिंग जमा नहीं होना। बैग में है भाई भाई मैगी भाई मेरी भी फट के 5 हो गए मालूम, एक लिमिट के लिए। और क्या है? हाँ, ये चीज़ रखी है। भाई क्या है? कॉफी है भाई। ये भी आना मांगते हैं, ये भी आना मांगता है। हाई जी विद कॉफी। आवाज भाई को सर्व कर रहे हैं। तो ये अपना मदरबोर्ड है, हम लोग इसमें प्रोसेसर लगाने वाले हैं। ये i3-9100F। हाँ, इसके लिए ग्राफिक कार्ड लगता है ये प्रोसेसर के लिए। इसके लिए 710 ले जाएंगे, बजट बहुत टाइट था, दैट्स व्हाई 20K के अंदर बिल्ड करना था हम लोगों को, दैट्स व्हाई। एंड यहाँ पे एक 3/4 की Vulkan Z 3000 मेगाहर्ट्ज की रैम भी है, जो कि गेमिंग के लिए भी अच्छी काम में आने वाली है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग यहाँ पे प्रोसेसर लगाने वाले हैं। तो यहाँ पे लगेगा ये कुछ बेसिकली, हाँ इस तरीके से। ओके, इसको हम लोग अभी लग गया, ये ऑटोमेटिकली निकल आएगा। तो ये अपना i3-9100F 3.6 GHz कुछ इस तरीके से हो गया ये रेडी। फ़ैन लगा देंगे अभी हम लोग। ये रहा अपना फ़ैन भाई। वो लगाने में ना कितने लोगों का प्रॉब्लम हो जाता है भाई। मैं अभी आते आते बोल रहा था ना, बैठा पाएगा कि नहीं। उस दिन ना एक बंदे ने ना यहाँ पे M2 SSD लगती है, वो लगाने में ना उसने बंदे ने प्रॉब्लम करा। मदरबोर्ड भी खराब, SSD भी खराब। SSD कितने का लिया? 3,000 का SSD लिया था और कुछ 4,500 या 5,000 का मदरबोर्ड था। 8,000 ऐसे ही चले गए उसके। ऑनलाइन और ऑफलाइन मार्केट, मतलब मार्केट से बाय करना, बट ऑफलाइन मार्केट में सीन के आपको जो चाहिए वो एकदम देख के ले सकते हैं आप, थोड़ा प्राइस ज़्यादा जाएगा। ऑफलाइन मार्केट नहीं, ऑफलाइन मार्केट हमेशा सस्ता रहता है पीसी का। तुम्हारे शहर हमारे कल्याण में बहुत महंगा है। क्यों ऐसा भाई? वो अलग कैसे ही बनते हैं, जबकि मुंबई क्लोज है। मुंबई जितना क्लोज उतना सस्ता मिलना चाहिए। अभी तो जाएगा। मैं ये प्रोसेसर पूछे ना, ये i3 9th जनरेशन F वाला, मेरे को इतना बोल 10,000 बोला था, कुछ इसको 9,000 10,000 ऐसे कुछ। F सीरीज यही पूछा। मैं फेस रिवील मैं कर दूंगा चैनल पे। नहीं फेस रिवील क्यों नहीं करा भाई तू अभी तक? अरे यार आईजी देख कैसे टाइम है उसके यार, समझ लेना। अभी तो मैंने ये बात पे नोटिस ध्यान नहीं दिया यार कि तू फेस रिवील अभी तक नहीं किया है। इंस्टा पे हो गया मेरा, इंस्टा पे होगा। अच्छा यार उस दिन लाइव था ना तू? हां, तू लाइव बहुत आता है इंस्टा पे। वो बीच-बीच में आता था, लाइव वाईफाई था ना। अच्छा, क्या बोल? मैं इंस्टा पे यार इतने दिन चला रहा हूँ, एक बार भाई लाइव आया हूँ। हाँ, जब भी मैं भी आया, क्योंकि मेरे को भाई स्ट्रीम से ना बहुत कम अर्निंग है।
जिम से कम अर्निंग है, और जो मेंबरशिप सुपर चैट हाँ, उससे काम बनता है। परसों मैंने रेड किया ना 2 लोगों पे। ओके, सो ये है अपना रैम जो कि 8 GB की रैम है, ये लगेगी अभी। सो ये अटकी की तरह, आई डोंट नो। हीट सिंक के साथ है ये रैम, जो कि बहुत अच्छी बात है। ओके, देख सकते हो बहुत मस्त है। वेलकम Z P4 सिस्टम हम लगा देते हैं यहाँ पे। सो कुछ इस तरीके का सेटअप लग रहा है अपना कंप्लीट बिल्ड करने के बाद। इसमें रैम वगैरह सब मैंने लगा दिया। अभी फाइनल पार्ट लगेगा हमारा ये ग्राफिक कार्ड जो कि GT 710 है गीगाबाइट का। तो इसको ओपन करते हैं हम लोग फटाफट से। ओके, ये ऐसे सो देख सकते हो यहाँ पे ये है वो ग्राफिक कार्ड। ओके, इसको भी मैं रैप से निकाल लेता हूँ। पावर ऑन वगैरह जो पॉट रहता है, LED वगैरह सब कुछ ये दिख ही नहीं रहा। तो कभी कोई रिफर नहीं करता तो कभी कोई रिफर नहीं करता है। ये देखिए, ये वो चीज़ है। पब्लिक देखा, ये जो बोलते हैं ना, ये जो देते हैं कभी काम मैनुअल, नहीं आता है, कभी काम नहीं आता आज है, काम आ रहा आज है। काम आ गया। तो इसलिए कभी भी ये यही है। गो थ्रू का किया करो इसे। चल ऑन करते, छोड़, टेंशन नहीं। ओके, RGB हमने जो मेरा ओप्पो का, तो फोन चार्ज पे लगाया तू? IG भाई की कृपा। फोन चार्ज पे लगाया? अरे यार। ओके, सो फ्रॉम दैट शॉट टू दिस शॉट पूरे 1 दिन हो गए। सो कल ना मैंने पूरा सेटअप वगैरह करके दिया भाई को। भाई अपना PC ले गया। एक इशू हो गया था। सो वो इशू ये हो गया था कि भाई ने कैमरे का रिकॉर्डिंग पॉज कर दिया था, तो हो गया बस। सो काफ़ी सारी चीज़ें, जैसे कि डिस्प्ले आया जब हम लोगों ने कनेक्ट करा PC में, वो मॉनिटर के साथ पूरा PC को कनेक्ट करा, डिस्प्ले वगैरह आया, वो सब रिकॉर्ड ही नहीं हुआ। ओके, सो हवस भाई का था कारनामा वो। सो यही था कंप्लीट ब्लॉग। शायद तुम लोगों को पसंद आएगा। मैं ये वाला ब्लॉग पूरा टेकी टाइप तुम लोगों को लगा होगा। एंड अभी भी मैं बहुत जल्दी में भाग रहा हूँ। सेकंड ब्लॉग ही चालू हो जाएगा अभी। ओके, जस्ट अभी के अभी सेकंड ब्लॉग चालू हो जाएगा तुम लोगों का। सो फिर इसके बाद हम जो आज ब्लॉग कर रहा हूँ, तुम लोगों ने ये देखा, अभी सीधा सेकंड ब्लॉग बनाऊंगा, वो भी देखना, ठीक है। तो वो उसके बारे में मैं आप लोगों को दूसरे ब्लॉग में बताऊंगा कि वो क्या है। सो ये था कंप्लीट ब्लॉग। शायद तुम लोगों को पसंद आएगा। फटाफट से आ जाएगा ब्लॉग, शेयर मार दो। अगर थोड़ा टेकी टाइप वाला था ब्लॉग, शायद से पसंद आया होगा। फटाफट से शेयर मारो। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। टाटा, बाय बाय एंड पीस आउट।